तो दोस्तों वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हमारे पास आई है XUV 700 जो कि इसी दिवाली में 2025 में लॉन्च हुई है 16 सीरीज़ की। इसके अंदर आते ही साथ एक जो है एरर आ गया है स्क्रीन के रिगार्डिंगली, इंफोटेनमेंट के रिगार्डिंगली, जो कि महिंद्रा की इसके पहले भी 700 में सेम ऐसा ही कंसर्न आया था, जिसमें स्क्रीन जो है वो बार बार ब्लैंक होती थी, उसके अंदर लैगिंग होती थी, हैंग होती थी, एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो दोनों ही कनेक्टिंग में दिक्कत होती थी। इस गाड़ी में ये पहला कंसर्न आ चुका है कि इसका जो म्यूज़िक सिस्टम है उसके अंदर एरर है। इसका म्यूज़िक में जो साउंड है वो एज़ कम्पेयर टू अदर सेम वेरिएंट में इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा स्लो है, और कस्टमर ने इसे डिलीवरी के टाइम पे कैच कर लिया कि इसके अंदर साउंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्लो सुनाई देता है। आप देख सकते हैं जैसे यहाँ पर इसकी जो साउंड की क्वालिटी है वो तो अच्छी है, बट यहाँ पर आवाज़ जो है बहुत ही ज़्यादा कम है। आप सुनिएगा। 15 के पास बहुत स्लो है, बहुत स्लो है, और ये जब ऊपर आता है तो उसको आता है। तो ये आई थिंक सॉफ्टवेयर ग्लिच है, तो हमने इसके ऊपर एक सॉल्यूशन निकाला है, वही हम देखते हैं यहाँ पर। बस इसका जो है वो सॉल्यूशन, जैसे कि आपने यहाँ पर सुने, साउंड बहुत ही ज़्यादा कम है। तो अब हम करेंगे इस गाड़ी के अंदर सॉफ्टवेयर को अपडेट, ताकि गाड़ी का जो कंसर्न है वो रिजॉल्व हो जाए और कस्टमर इसे खुशी खुशी अपने घर लेके चले जाए। तो हम यहाँ पर करने वाले इस गाड़ी को सॉफ्टवेयर अपडेट। तो वीडियो को पूरे एंड तक का देखिए। यहाँ पर देखिए मैंने पेन ड्राइव जो है वो इंसर्ट कर दी है। पेन ड्राइव इंसर्ट करने के बाद यहाँ पर देखिए कुछ ना कुछ तो आएगा, रीडिंग USB, मतलब USB जो है वो रीड करना चालू हो चुका है। हम ये न्यू वेरिएंट XUV 700 16 सीरीज़ जो है इसका सॉफ्टवेयर अपडेट कर रहे हैं, जो कि इसी दिवाली में लॉन्च हुई है। तो वीडियो को एंड तक का देखिए यहाँ पर सॉफ्टवेयर जो है वो ले ली है इस गाड़ी में। और ये गाड़ी का जो वेरिएंट है ये AX5 है। स्टार्ट है हमारा। देखिए आपको ऐसा लग रहा है कि ये फेक वीडियो। देखिए यहाँ पर स्टीयरिंग जो है हम पूरी तरीके से घुमा रहे, तो ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप बोलेंगे कि आपने एक चाबी बंद कर दी। यहाँ पर स्टीयरिंग जो है इतनी फ्री नहीं घूमती है, सिंगल हैंड से नहीं घूमती है, सिंगल उंगली से नहीं घूमती है। तो यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट जो चालू हो चुका है, और आपको कुछ समय बाद ही दिख जाएगा यहाँ पर जो है सॉफ्टवेयर के जो अपडेट होने के जो सिम्टम्स है वो सारे दिख जाएंगे स्क्रीन पर, उसके अपडेट्स आपको दिख जाएंगे। तो ये अपडेट होने के बाद कंसर्न रिजॉल्व होता है या नहीं, ये हम देखेंगे। तो वीडियो को पूरी एंड तक का देखिए। इसी के साथ ही साथ अगर किसी ने XUV 700 न्यू वेरिएंट लिया है तो उसके लिए बता दूं कि इस गाड़ी के अंदर जो भी ग्लिच है नेक्स्ट अपडेट में वो ग्लिच निकल जाएगा, वो ग्लिच जो है वो रिजॉल्व हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए पैकेज जो है वो प्रोसेस में, सॉफ्टवेयर पैकेज का जो है वो प्रोसेस में है। अब यहाँ पर चलिए हम वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देते हैं, ताकि सॉफ्टवेयर अपडेट तो हमारा तकरीबन 45 to 50 मिनट का है। तो हम इसको पूरा कर लेते हैं पहले, क्योंकि पूरा 45 मिनट तो हम आपको दिखा नहीं सकते। तो यहाँ पर बीच बीच का कुछ सीन हम आपको दिखाएंगे और बाकी सब चीज़ों को हम अवॉइड करेंगे। यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर जो है वो चालू हो चुका है। सॉफ्टवेयर अपडेट के जो होता है SOC VIP ये सारे यहाँ पर शो कर दिए है। अब जल्द से जल्द ये सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट होना चालू हो जाएगा। तो वीडियो को एंड तक का देखिए, और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये जो अपडेट है ये सिर्फ 16 सीरीज़ जो 2025 में डिलीवरी हुई है दिवाली के टाइम पे, ये उन गाड़ियों के लिए है। पहले की गाड़ियों के लिए जो है वो सॉफ्टवेयर अलग है। तो यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर अपडेट हुआ है, वीडियो को एंड तक का देखिएगा। देखिए यहाँ पर सॉफ्टवेयर जो है वो चालू हो चुका है। TCU और टोटल ये दोनों बढ़ना चालू हो गए। इसी के साथ ही साथ अभी और भी चीज़ें यहाँ पर अपडेट होना शुरू हो गई है। तो यहाँ पर जो है अपडेट्स वो चालू हो गए हैं। तो हम यहाँ पर देखते हैं अभी कि क्या होता है। वीडियो को एंड तक का देखिए। मैं यहाँ पर हाथ रख के देख रहा हूँ कि यहाँ पर जो है वो सॉफ्टवेयर अपडेट हो रहा है या नहीं, कि लाइन जो है यहीं पे दिख रही है। तो मैं यहाँ पर हाथ रख के देखता हूँ क्या होता है।
अपडेट जो है लगभग पूरी तरीके से हो ही जा रहा है। तो देखते हैं यहाँ पर पूरी तरीके से अपडेट होने के बाद क्या होता है। यहाँ पर देखिए लाइन जो है वो आगे बढ़ेगी, मतलब सॉफ्टवेयर जो है वो अपडेट हो रहा है। देखिए लाइन यहाँ पर कितनी स्पीड में आगे निकल रही है, मतलब ये सॉफ्टवेयर का जो स्लॉट है ये कंप्लीट हो चुका है और यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट होने ही वाला है। यहाँ पर सॉफ्टवेयर जो है पूरी तरीके से अपडेट होने के बाद यहाँ पर एक पॉपअप आता है। अब देखते हैं यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर जो अपडेट हो गया और अनप्लग करने बोला गया USB, तो हम यहाँ पर USB जो है वो निकाल लेते हैं और देखते हैं कि आगे क्या होता है। सो यहाँ पर कस्टमर, आई होप कस्टमर का जो कंसर्न है वो रिज़ॉल्व हो जाए और कस्टमर ये गाड़ी लेके चली जाए, क्योंकि ये गाड़ी जो है वो अभी शोरूम से डिलीवर भी नहीं हुआ है, कस्टमर के पास पूरी तरीके से गाड़ी नहीं गई है। तो यहाँ पर देखिए साउंड वगैरह तो हमारी नज़रिए से तो ये गाड़ी का कंसर्न जो है वो रिज़ॉल्व हो चुका है और कस्टमर इसे जब वेरीफाई कर देगा उसके बाद हम ये गाड़ी जो है वो रिज़ॉल्व कर देंगे। कस्टमर का कंसर्न 100% रिज़ॉल्व हो गया है। तो दोस्तों वीडियो कैसी लगी हमें वीडियो को कमेंट में ज़रूर से बताएं। चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब